दोस्तों नमस्कार। तो जो ट्रांजिस्टर हमें ख़राब मिला था पिछली वीडियो में वो हमने बाहर निकाल दिया है। अब रेजिस्टेंस को वापस जैसे हमने निकाला था वैसे लगा देंगे। इसके साथ ही एक काम और करेंगे, इसमें जिनकी कोने टूटी हुई थी जिन ट्रांजिस्टर की, नज़दीक से दिखा देते आपको। ये दोनों ट्रांजिस्टर भी हम बदल देंगे। हालांकि ये सही है, लेकिन इसमें मॉड्यूल खोलना फिर से रिपेयर करना बड़ा मुश्किल काम होता है, कोई रिस्क नहीं चाहते हैं। तो ये ठीक है, फिर भी इसको हम नया लगा देंगे। तो ये ट्रांजिस्टर जो हमने बाहर निकाला है और ये जो शार्ट था, तो यहाँ पर ये तीनों ट्रांजिस्टर हम लगाएंगे नया। पहले जो 0.22 ओम्स की रेजिस्टेंस बाहर निकाला है उसको वापस सोल्डर कर देंगे। इतना कुछ करने के बाद अब यही प्रक्रिया हमें इस मॉड्यूल के दूसरी साइड, जिधर 2SA1943 ट्रांजिस्टर लगे हैं, इधर दोहराना है। और ये सारी रेजिस्टेंसों के एक एक सिरे ओपन करने हैं, तो उनको भी चेक कर लेते हैं। तो इस रेजिस्टेंस के एक एक सिरे को हमने ओपन कर दिया है, जैसे हमने 5200 ट्रांजिस्टर के ऊपर एमीटर पे लगे रेजिस्टेंस का किया था, वैसे इधर भी ओपन करके हमें चेक कर लेना है कि इधर भी कोई ट्रांजिस्टर ख़राब है या नहीं। तो इधर भी हमें वही प्रक्रिया अपनानी है जो हमने 5200 ट्रांजिस्टर की तरफ अपनाई थी, और सारे ट्रांजिस्टर को चेक करेंगे। ये ट्रांजिस्टर पीएनपी होता है 2SA1943 यानी 1943। ये ट्रांजिस्टर भी बेस टू कलेक्टर बेस टू एमीटर आपस में 400 से 500 ओम्स के आसपास बताना चाहिए। इसके साथ ही हमें 15032 भी चेक करना है, वो भी पीएनपी ट्रांजिस्टर होता है। उसका कलेक्टर और एमीटर आपस में चेक करते हैं। तो ये ट्रांजिस्टर खराब बता रहा है। तो ये जो ड्राइवर ट्रांजिस्टर है 15032 पीएनपी ट्रांजिस्टर, इसके कलेक्टर और एमीटर आपस में शॉर्ट बता रहा है। हालांकि इसके एमीटर को हमने प्लेट से ओपन किया है, बाहर निकाल दिया है, फिर भी ये शॉर्ट बता रहा है। तो इधर भी हमें ये फॉल्ट मिल गया। इधर आउटपुट ट्रांजिस्टर नहीं खराब मिला, तो ड्राइवर ट्रांजिस्टर खराब मिल गया है। तो अब हम जो रेजिस्टेंस के एक एक सिरे बाहर निकाले थे दोनों तरफ के, एक तो इनको वापस लगा देना है, और उसके बाद जो 3 ट्रांजिस्टर हमने 5200 उधर निकाले थे, जिनका एक ट्रांजिस्टर ख़राब था और बाकी 2 टूटे हुए थे इधर वाले, इनको लगाना है। लेकिन उससे पहले इन रेजिस्टेंस को हम वापस लगा देंगे। यहाँ थोड़ा थोड़ा पेस्ट लगा के, थोड़ा सा सोल्डरिंग पेस्ट लगा के इसको प्रेस करेंगे तो ये आराम से लग जाएगा। और उसके बाद हीट सिंक कंपोनेंट जो पेस्ट होता है उसको लगा के हम ट्रांजिस्टर भी फिक्स करेंगे 5200। तो ये लग चुका है, और अब यहाँ ट्रांजिस्टर लगाते हैं। लेकिन उससे पहले आपको दिखाते हैं ड्राइवर ट्रांजिस्टर। इसका हमने इसको बदलना है, और एक सही था तो उसके एमीटर के पिन को हमने सोल्डर कर दिया है। लेकिन ये जो 15032 है इसको हमें नया लगाना है। ध्यान रहना चाहिए कि इसका जो नट है वो नीचे ना गिर जाए। बोल्ट तो ऊपर से लगेगा, लेकिन इसमें नट नीचे से लगाया गया है और उसके लिए पूरा मॉड्यूल खोलना पड़ सकता है, इसलिए सावधानी बरतनी आवश्यक है। और ये कसा रहेगा इसके हीट सिंक पे, तभी बराबर काम करेगा। तो ये हमने बाहर निकाल लिया 15032। इसको चेक करके आपको बाहर दिखा देते हैं। जी हाँ, ये ट्रांजिस्टर शॉर्ट है। इसकी जगह हम लगाएंगे ये बिल्कुल नया, और इस ट्रांजिस्टर को हम वहीं पे लगा देते हैं। और इसको लगाने के बाद जो हीट सिंक कंपोनेंट पेस्ट होता है उसको हम यहाँ पर अच्छी तरीके से लगा देंगे इस तरह। तो ये भी लग गया है। और अब लगा देते हैं ट्रांजिस्टर जो 2SC5200 है। तीनों हमने बाहर निकाले थे, और अब स्क्रू इसके सारे टाइट कर देने हैं। प्रॉपर ये हीट सिंक से चिपक जाना चाहिए। फालतू पिनें जो बाहर निकली हैं इनको काट देना है। तो इसकी बाहर निकली हुई पिनों को काटने के बाद अब इसको किसी क्लीनर से साफ़ कर देना है। यहाँ पर जो सोल्डरिंग पेस्ट लगा होता है उसमें नमी होती है, थोड़ा गीला रहता है, तो वो देखने में भी अच्छा नहीं लगता है, उसको साफ़ करना आवश्यक है। तो उसको साफ़ करके और फिर ये हमारा
मॉड्यूल पे लगभग सारे पार्ट्स लग चुके हैं। अब हम एनटीसी को देखते हैं। एनटीसी हमारे ख़राब थे, जिनका जिक्र मैं पहले वीडियो में भी कर चुका हूँ। तो ये हमारे पुराने एनटीसी जो हमने इसमें से निकाले थे वो हैं ख़राब वाले। देखिए कितनी आसानी से टूट जाता है, एक बार हीट हो जाता है ये। और यहाँ पर ये लगा होता है, ये सीरीज में लगाए गए होते हैं, तो इनको हमने लगा देना है। इनका निशान बना होता है जहाँ जहाँ जैसे लगाया जाता है। इस एनटीसी को जब मैंने मल्टीमीटर से कंटिन्यूटी मोड में चेक किया था तो ये 13-14 ओम्स के आसपास रेजिस्टेंस बताता है। यानी ये चारों सीरीज में करीब 55 से 60 ओम्स के आसपास की रुकावट पैदा करते हैं एसी सप्लाई में, और ये इसी तरह ट्रांसफार्मर को सुरक्षित रखते हैं। तो इनको ऐसे मैंने फिट कर दिया है। अब इसकी पिनों को काट करके इसको सोल्डरिंग कर देते हैं, और इस तरह हमारा इनपुट बोर्ड भी तैयार हो गया है। इसके बाद अब मॉड्यूल को पहले लगाते हैं, जो मॉड्यूल हमने तैयार करके रखा है जिसके ट्रांजिस्टर बदले थे। तो अब मॉड्यूल को करते हैं फिट, और इसकी जो तार है ट्रांसफार्मर से जो आती है, इसको एसी आउट लो और हाई का उसको लगा देते हैं। तो इनको जहाँ से जैसे निकाला था ध्यान रख के लगाना है। और अब सफ़ेद और काली जो स्पीकर की तार है, उसके बाद ये जो है इंडिकेटर जो बाहर लगे होते हैं उनका, और ये है ऑडियो का, सब तार अच्छे से लगा देना है। और उसके बाद अब इनपुट बोर्ड को फिट करते हैं। इस इनपुट बोर्ड से ही सप्लाई दोनों पंखे को भी जाती है। और ये जो आपको दिखाता हूँ, ये जो अभी लगा रहा हूँ, ये पंखे का जैक है और दूसरी तरफ का वो है। और ये है जो ओवरलोड स्विच से तार आई है। तो इस तरह सभी तार जो हमने यहाँ से निकाले थे इसके इनपुट बोर्ड से सबको लगा देना है। यहाँ पर आईसी जो लगे हैं इनको प्लस और माइनस दोनों सप्लाई की आवश्यकता होती है, जो +15 और -15 होती है। ये वॉल्यूम कंट्रोल जो दोनों लगे हैं चैनल के ए और बी दोनों के वॉल्यूम, उनका जैक है। ये भी फ्रंट पे जा रही है। और अब लगाते हैं जो मॉड्यूल से मेन वायर फिल्टर कंडेंसर बोर्ड पे आती है फिल्टर होने के लिए। तो ये चैनल बी का और ये चैनल ए का दोनों को लगा देते हैं। ये यहाँ फिल्टर होने के लिए आता है डीसी। तो अब देखते हैं कहीं कुछ रह गया है। अभी ये ऑडियो का वायर रह गया था दोनों तरफ का, इसको भी लगा देते हैं। तो लगता है सब अब लग चुका है। और अब हम इसको ऑन करके देखेंगे कि हमें बाहर जो इंडिकेटर लगे हैं ओवर प्रोटेक्ट के और क्लिप के, उसमें कोई एरर तो नहीं आ रहा है, कहीं कुछ गड़बड़ी तो नहीं है। वो इंडिकेटर से हमें पता चल जाता है। ये सप्लाई है जो इनपुट बोर्ड को जाती है, उसका जैक था। और सारे जैक को प्रॉपर बिठा देते हैं और ऑन करके देखते हैं। तो ऑन हो गया है और प्रोटेक्ट एलईडी जल रही है। 2-3 सेकंड में ऑफ होना चाहिए, हो गई है। और अब हम देख लेते हैं, कोई इंडिकेटर एरर वाला नहीं शो हो रहा है। पंखे दोनों चल गए हैं। और बल्ब देख लेते हैं 200 वाट का जो सीरीज में लगाया है, तो इतना बड़ा सेट है तो इतना लोड तो लेगा ही। तो इसको हम मल्टीमीटर से चेक करेंगे। मल्टीमीटर की जो ब्लैक प्रोब है उसको बॉडी से लगाएंगे, और रेड प्रोब से जो 5200 और 1943 ट्रांजिस्टर हैं, एक तरफ का 5200 और दूसरी तरफ का 1943, एक मॉड्यूल का 5200 और दूसरे मॉड्यूल का 1943, प्लस 55 वोल्ट बेस पे और प्लस 55 वोल्ट एमीटर पे मिलना चाहिए। ठीक मिल रहा है। इसी तरह उधर -55 वोल्ट और -55 वोल्ट बेस और एमीटर पे मिलना चाहिए। यहाँ तो डबल मिल रहा है। ये वही मॉड्यूल है जिसको हमने रिपेयर किया है
और ये बहुत ज़्यादा वोल्टेज है, ये मॉड्यूल को ख़राब कर देगा, मतलब मॉड्यूल हमें फिर से निकालना पड़ेगा। अभी हमारा फॉल्ट ओके नहीं हुआ है, अभी ये सही से रिपेयर नहीं हो पाया है। अभी हम अगले वीडियो में इसको खोजेंगे कि कहाँ कमी रह गई है, कौन सा ऐसा पार्ट्स रह गया है जो हम उसको चेक नहीं कर पाए और ये अभी भी सही नहीं हुआ है। तो दोस्तों फिर मिलते हैं अगली वीडियो में और खोजते हैं कि कहाँ क्या कमी रह गई थी। नमस्कार।